हेलो दोस्तों, B2 बाइक सर्विस सेंटर में स्वागत है। आज मेरा पास हीरो ग्लैमर BS6 F5 मॉडल एक बाइक आया हुआ है और ये बाइक कुछ मैकेनिक भाई ने काम किया था और इंजन का हेड से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। खट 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 करके साउंड आ रहा है और इसका साउंड क्वालिटी गाड़ी का अच्छा नहीं है। मैंने खोल दिया गाड़ी पूरा, आप लोग देख सकते हैं। ये हीरो ग्लैमर BS6 F5 मॉडल है। मैंने पूरा गाड़ी खोल दिया, आप लोग देख सकता है। और इसका भी प्रॉब्लम अभी हेड में है, आप लोग देख सकता है। मोबिल भी गाड़ी में नहीं है। अभी हेड मैंने ओपन कर दिया, रोकार क्रैंकशाफ्ट सभी मैंने निकाल दिया गाड़ी का, आप लोग देख सकता है। और इसमें बहुत सारा गलती किया है मैकेनिक ने। ये क्रैंकशाफ्ट पूरा ख़राब हो गया है और वही ख़राब वाला क्रैंकशाफ्ट को डाल दिया है हेड में और इसका बहुत ज़्यादा बेयरिंग का साउंड आ रहा है। और इसमें और रोकार भी ख़राब हो गया है, आप लोग देख सकता है। रोकार बहुत सारा गलती किया है। वो एक में नोजल का जो नाट 8 नंबर एक लगता है, ये पूरा घिस चुका है, आप लोग देख सकता है। और ये ख़राब हो गया है। और एक दूसरा एक नोजल लगाया, वो आप लोग देख सकता है। ये ग्लैमर नॉर्मल ग्लैमर का एक नोजल लगाया और इसका नाट का जो होल भी नहीं है इसमें। ये बहुत सारा गलती किया है मैकेनिक भाई ने और ऐसा ही गाड़ी फिटिंग करके उसको दे दिया है। अभी मार्केट जाना है और पूरा पार्ट अभी लेके आना और गाड़ी फिट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। आप लोग देख सकता है ये बहुत बड़ा सा गलती किया है मैकेनिक ने। और जिस भाई लोग मैकेनिक कर रहे हैं वो लोग अच्छा से गौर से काम कीजिए और थोड़ा नॉलेज लगा के काम कीजिए। इसमें नाट लगता है, इसमें 8 नंबर का जो रोकर का पिन का साथ इसमें 2 नाट आएगा, वो नाट भी नहीं है उसमें। ऐसा ही फिट करके गाड़ी पैसा लेके वो गाड़ी दे दिया है कस्टमर को। कस्टमर चलाया, कस्टमर का मन खुश नहीं हुआ और मेरा वीडियो देख के मेरा पास आया और मैंने पूरा हेड वगैरह सभी मैंने गाड़ी का खोल दिया और अभी फाइनली जो प्रॉब्लम था वो निकाल दिया। आप लोग मेरा हेलो दोस्तों, मैंने एक ग्लैमर BS6 एक खोला था और उसका प्रॉब्लम हुआ था गाड़ी का। और एक मैकेनिक ने काम किया था, उसका इंजन का साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था और वाइट स्मोक भी आ रहा था, आप लोग देख सकता है। ये हीरो ग्लैमर है BS6 F5 मॉडल और मैंने सभी पार्ट लेके आया और उसका हेड में बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। मैंने हेड का काम मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने कर दिया, आप लोग देख सकता है। आप लोग देख सकते हैं मैंने दोनों रोकार मैंने नया डाल दिया इसमें। और इसमें जो नोजल पिन होता है वो मैकेनिक ने क्या किया, वो दूसरा एक नोजल पिन इसमें डाल दिया था। इसमें ये 8 नंबर का इसमें ये नाट भी नहीं था, इसमें भी नाट नहीं था 8 नंबर का। मैंने मार्केट जाके सभी रोकार उसका नोजल पिन मैंने लेके आया और इधर क्रैंकशाफ्ट आप लोग देख सकता है। इधर क्रैंकशाफ्ट मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने बैठा दिया और इसमें अच्छा से मैंने फिट कर दिया और अभी गाड़ी में अभी फिट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। और इसका इंजन का साउंड इतना ख़राब आ रहा था, बोल नहीं सकता है। वो बहुत ज़्यादा दूर से आवाज़ आ रहा था गाड़ी का। और मेरा पास कस्टमर लेके आया और कस्टमर मेरे को बोला ये क्या साउंड आ रहा है, ऐसा करके मेरे को बोला। मैंने बोला इसका इंजन का साउंड आ रहा है, इसका क्रैंकशाफ्ट रोकर ख़राब हो गया है और फाइनली इसको बदलना पड़ेगा। और कस्टमर मेरा पास बाइक छोड़ के गया और फाइनली मैंने सभी काम मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने कर लिया। और करने के बाद अभी गाड़ी में अभी जस्ट फिट करना है। ये हीरो ग्लैमर BS6 F5 मॉडल है, आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी मैं फिट करता हूँ और इसका टाइमिंग वगैरह मैं कैसा रखता हूँ उसमें आप लोग दे सकता है। और जिस भाई लोग मैकेनिक कर रहे हैं वो भाई लोग अच्छा से गौर से देखिए और अच्छा से काम कीजिए। और मैंने कैसा काम किया हूँ ऐसा ही आप लोग तरीका आप लोग कीजिए। ये F5 मॉडल है BS6 और इधर टैंकी इधर रखा हुआ है गाड़ी का, आप लोग देख सकता है। गाड़ी पूरा मिट्टी मिट्टी हो चुका है। अभी दुकान का अंदर 2 दिन था गाड़ी, अभी फाइनली मैं रेडी करने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी फाइनली इसमें अभी हेड अभी बैठाना है और उसमें तो मैंने पहले से मैंने क्रैंकशाफ्ट रोकर का काम मैंने अच्छा से मैंने कर दिया। अभी इसमें हेड बैठाना है और इसका साथ में सभी नाट बोल्ट अच्छा से टाइट करना है और टाइमिंग वगैरह अच्छा से इसमें सेट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए।
हेलो दोस्तों, मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने बैठा दिया और इसमें 4 बोल्ट आएगा। आप लोग देख सकते हैं इसमें 4 बोल्ट आएगा। ये 12 नंबर का बोल्ट, छोटा बोल्ट, और इसका अंदर में 2 बोल्ट आएगा। आप लोग देख सकते हैं इसका अंदर 2 बोल्ट आएगा, इधर एक है, इधर एक आएगा इसमें। और ये चारों बोल्ट अभी फाइनली मैं टाइट करने वाला हूँ। आप लोग देख सकता है। उसके बाद में टाइमिंग सेट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी सभी काम में अच्छी तरीक़े से मैं कर रहा हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने अभी टाइमिंग सेट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। इधर आप लोग देख पा रहे हैं ये टी का ऑपोजिट में एक मार्क है। इसी मार्क से और इधर कैचिंग में इधर एक मार्क दिया हुआ है, इसमें सेट करना है। आप लोग देख सकते हैं मैंने सेट कर दिया। और अभी मेरा पिस्टन अभी टॉप में है। ये जो इसमें ब्लॉक पिस्टन अभी टॉप में है और अभी इसमें बिठाना है टाइमिंग। आप लोग देख सकता है ये जो क्रैंक का ये एक डॉट है। ये डॉट ऊपर का साइड में रहेगा, ये डॉट। और ये जो निशान है ये सीधा ऐसा रहेगा। अभी मैं सेट कर रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं मैं कैसा तरीक़े से सेट कर रहा हूँ। हेलो दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं मैंने वो जो तीर का जो निशान है वो आमने सामने मैंने रखा और उसका जो डॉट है मैंने ऊपर रखा और ऊपर मैंने इसी नाट का साथ मैंने मिक्सिंग किया हूँ। और इधर आप लोग देख पा रहे हैं ये जो डॉट है टी का अपोजिट में, ये इसी का साथ मैंने कनेक्ट किया। ये मार्क है ये चेम्बर में, ये चेम्बर का साथ मैंने इसी डॉट को मैंने मिलाया। और अभी मेरा पिस्टन अभी टॉप में चला गया। अभी फाइनली मेरा टाइमिंग हो गया। अभी दोनों नाट अभी लगाना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैं दोनों नाट लगाता हूँ इसमें और इसका टॉप कवर और रोकर वगैरह सभी मैं एडजस्ट करता हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मेरा टाइमिंग हो गया अच्छी तरीक़े से और टाइमिंग ऐसा ही मिलाता है। और जिस भाई लोग मैकेनिक कर रहे हैं उसी भाई लोग अच्छा से देखिए और अच्छा से काम कीजिए। और जिस भाई ने गलती किया था और उसका बहुत ज़्यादा गाड़ी का साउंड निकाल दिया था, अभी मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने टाइमिंग सेट कर दिया। और इसका रोकर कैम सब अभी एडजस्ट करना है। 0.4 mm करके रखना है दोनों तरफ। मैंने 0.4 mm करके मैं रखता हूँ। और गाड़ी फाइनली सभी काम हो रहा है मेरा दुकान में। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। मैंने दोनों रोकर मैंने एडजस्ट कर दिया और टाइमिंग चेन का मैंने टेंशनर भी मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने डाल दिया। टाइमिंग चेन अभी टाइट हो गया। आप लोग देख सकते हैं टाइमिंग चेन पूरा टाइट हो चुका है। और अभी फाइनली इधर का काम हो गया। इधर एक कवर लगाना है और गाड़ी फाइनली स्टार्ट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, मैंने टैंकी और इसका जितना इंजेक्टर मैंने खोला था इंजन का सभी मैंने अच्छा से मैंने डाल दिया और गाड़ी अभी फाइनली स्टार्ट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। और इसका जो प्रॉब्लम था एक्चुअली जो दूसरा एक मैकेनिक ने काम किया था और वो मैकेनिक ने बहुत सारा गलती कर दिया था और गलती का कारण से गाड़ी में बहुत ज़्यादा एडिटिंग साउंड आ रहा था। और ये BS6 ग्लैमर FI मॉडल है। आप लोग देख सकता है ये FI मॉडल है ये ग्लैमर। मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने सभी काम मैंने कर दिया। अभी फाइनली गाड़ी स्टार्ट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। आप लोग देख सकता है और मैंने सभी पार्ट मैंने जेन्युइनली मैंने डाल दिया गाड़ी का और अभी फाइनली स्टार्ट करना है। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। अभी मैंने चाबी ऑन कर रहा हूँ। ये चाबी ऑन हो गया। टैंकी का मोटर भी चल रहा है। अभी गाड़ी स्टार्ट करना है और इसका साउंड क्वालिटी अभी चेक करना है। अभी मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दिया और इधर मीटर में सभी लाइट आ रहा है और इंजन का साउंड आप लोग सुन सकता है। इंजन का साउंड इतना बेहतर आया हुआ है और इंजन का कोई इशू नहीं है। मैंने ट्रैफिक मैंने दोनों अच्छी तरीक़े से मैंने मिला दिया। कुछ ट्रैफिक का भी आवाज़ नहीं है, कुछ भी आवाज़ नहीं है गाड़ी में। गाड़ी अभी पूरा साइलेंटली स्टार्ट हो गया है। एक ही किक में स्टार्ट हो गया। ये सेल्फ स्टार्ट है। इसका सेल्फ मोटर प्रॉब्लम है गाड़ी का और सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो पा रहा है गाड़ी। किक से बराबर से स्टार्ट हो पा रहा है। और जितना मैंने प्रोसेस खोला था गाड़ी का सभी प्रोसेस मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने फिट कर दिया गाड़ी का। और गाड़ी अभी फाइनली आपका सामने रेडी हो चुका है और गाड़ी स्टार्ट भी हो गया है। आप लोग
सुन सकता है इसका आवाज़। और ये हीरो ग्लैमर BS6 FI मॉडल है, आप लोग दे सकता है। मैंने जितना काम था गाड़ी का सभी काम मैंने अच्छी तरीके से मैंने कर दिया। गाड़ी का हेडलाइट भी जल रहा है, आप लोग दे सकता है। सभी काम मैंने अच्छी तरीके से मैंने कम्प्लीटली कर दिया। गाड़ी का साउंड बहुत अच्छा आया है और गाड़ी का कोई इशू नहीं है। अभी गाड़ी कस्टमर अभी चला सकता है। ये हीरो ग्लैमर है BS6। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। हेलो दोस्तों, ये हीरो ग्लैमर आप लोग देख पा रहे हैं। और ये एक मैकेनिक भाई ने बहुत सारा गलती किया था ब्लॉक पिस्टन फिटिंग करने का टाइम में, और इसका बहुत ज़्यादा साउंड आ गया था गाड़ी में। और मैंने अच्छी तरीक़ा से मैंने काम कर दिया और मेरा वीडियो देख के आया हुआ है वो कस्टमर। और कस्टमर मेरे को बोला गाड़ी मेरे को साउंड इतना ज़्यादा एडिटिंग हो रहा है, गाड़ी में साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है, गाड़ी चलाने के लिए दिक्कत हो रहा है, ये सब कुछ करके मेरे को बोला। और मैंने अच्छी तरीक़ा से मैंने गाड़ी खोल दिया, जितना सेंसर वगैरह था गाड़ी का सभी मैंने खोल दिया। खोल के मैंने अच्छा से मैंने काम कर दिया गाड़ी का। अभी गाड़ी एक ही सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो पा रहा है और अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और साउंड भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, साउंड भी अच्छी तरीक़ा से आ रहा है गाड़ी का, कोई टेंशन नहीं है लेने का। और गाड़ी अच्छी तरीक़ा से रेडी हो चुका है। और आप लोग मेरा वीडियो को आप लोग सपोर्ट कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए। और मेरा यूट्यूब चैनल है B2 बाइक सर्विस सेंटर बोल के, उसमें जाके आप लोग सर्च कर सकता है और कोई भी गाड़ी का आप लोग वीडियो आप लोग दे सकता है। और जिस मैकेनिक भाई ने काम किया था वो मैकेनिक ने पैसा का लालच में ऐसा काम किया है और ऐसा बहुत गंदा सा काम करके कस्टमर को दे दिया है। और कस्टमर खुश नहीं है और मेरा वीडियो देख के मेरा पास आया और मैंने अच्छी तरीक़े से मैंने काम कर दिया। इसका साउंड जो आ रहा था इंजन से, वो इंजन का साउंड मैंने पूरा ख़त्म कर दिया, वो पूरा गायब हो चुका है। और वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, शेयर करना और थैंक यू।